काफी दिन हो गए हैदराबाद शहर में हाजिरी है, और ना डेढ़ दो महीने में एक मरतबा कम से कम हैदराबाद शहर या अतराफ वर्णा आने का मौका किसी न किसी सूरत में मिल जाता था। बार बार हैदराबाद शहर को आने की वजह से हमारे घर में डाउट भी हो गए थे। और इतना डाउट आया कि कसम खाने के करीब तक पहुंच गए। एक मरतबा तो मैं जिद में आकर कह दिया कि डाउट को डाउट में रखे तो अच्छा है, वरना यकीन में बदलने की ताकत है। अचानक डेढ़ साल पौने दो साल से सारी दुनिया के हालात एकदम बदल गए। पता नहीं कि ये वबा है कि साजिश अल्लाह बेहतर जानता है। वबा हो या साजिश हो, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इतनी ताकत है कि हम दोनों का मुकाबला कर सकते हैं। अल्लाह पर भरोसा करके
नबी पर दुरूद पढ़ता था, इबादतें करके दुआ करके बड़ी से बड़ी मुसीबत का इंशाअल्लाह ताला मोहम्मद का गुलाम मुकाबला करने की ताकत रखता था, रखता है, इंशाअल्लाह रखेगा। आज वो ताकत हमारे पास इसलिए नहीं कि अल्लाह पर भरोसा नहीं, नबी की सुन्नतें नहीं, इबादात से दूर। दुआ करना तो हमारे लिए आग में चलने के बराबर। इंसान के पास मांगने पर तो मजा आता है, लेकिन अल्लाह के पास मांगने से मजा नहीं। कहीं मालूम हो जाए कि फला आदमी लोगों को पैसा या अनाज तकसीम कर रहा है, तो उसके दरवाजे में घंटों खड़े के पांव के दर्द का एहसास तक नहीं होगा, और इस बात का यकीन ही नहीं है कि वो देगा कि नहीं देगा। लेकिन इस बात का यकीन है कि अल्लाह ताला अपने बंदों को दिया है, देगा, और उसके अलावा कोई कायनात में देने वाला नहीं है, फिर भी उसके सामने हाथ फैलाकर दामन फैलाकर खड़ना तो दूर की बात, बैठने के लिए भी तैयार नहीं। सबसे बड़ा वरना मेरे दोस्तों मुकदमे के तौर पर अर्ज कर रहा हूं कि सारी दुनिया इस बात को मान चुकी है कि हमारी तमाम तर ताकतें जहां जाकर खत्म होती है, वहां मोहम्मद के गुलामों की ताकत शुरू होती है। के दौर का नहीं था
مسئلے پر حالات پر ملک پر ریاستوں پر پڑتا نہیں پڑتا ہے. بادشاہ سچا ہو تو ملک سچا, بادشاہ امین ہو تو ملک میں امانا, بادشاہ باہیا ہو تو ملک میں حیا, بادشاہ کے اندر دیانت ہے تو سارے ملک میں دیانت. یہ سب الگ شعبے ہوئے جو کبھی کسی موقع پر حضرات علماء ہم کے سامنے بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ کے پاس جہاں ڈھیر ساری چیزیں میری میں مانتا ہوں تمہاری تم مانتے ہو, تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں یہ تو بھی دعا کرنا کہ اے اللہ کوئی عمر جیسا خلیفہ ہمارے سروں میں عطا کر, کوئی ابو بکر جیسا امیر اور خلیفہ ہمارے سروں میں عطا کر, کوئی حضرت عثمان جیسا, کوئی حضرت علی جیسا خلیفہ ہمارے سروں میں عطا کر, کوئی حضرت امیر معاویہ جیسا خلیفہ ہمارے سروں میں عطا کر. اس لیے کہ جہاں رمضان اللہ کی نعمت اور تحفہ ہے, جہاں قرآن اللہ کی نعمت اور تحفہ ہے, جہاں نماز اللہ کی نعمت اور تحفہ ہے, جہاں روزی روٹی اللہ کی نعمت اور تحفہ ہے, میرے رب کی قسم کان کھول کر سن لے, علماء کی حاضری اور علماء کی موجودگی میں بڑے وسیقے کے ساتھ عرض کر رہا ہوں, کسی قوم پر اسی خطے کو کوئی اچھا بادشاہ مل جاتا ہے, یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. سبحان اللہ, یہ بھی اللہ کی نعمت ہے. کاؤنسلر سے لے کر پی ایم تک, ایک اچھے کاؤنسلر کی دعا مانگو, ایک اچھے سی ایم کی دعا مانگو, ایک اچھے پی ایم کی دعا مانگو, مانیں گے ان شاء اللہ. پہلے مانیں گے تو نیکسٹ پی ایم وہی. کیا مفتی صاحب, کیا اس ملک میں ہم پی ایم نہیں بن سکتے؟ اور ملک بدلے گا کب؟ جب ہم پی ایم بنے, اور آئے گا ملک بھی ہمارا, سوال بھی ہم ہی سکتے ہیں. یہ اندر کی بات نہیں, یہ باہر کی بات جو اندر بول رہا ہوں میں. اور اللہ کا کرم اور احسان ہے, میں تو غیر مسلموں کے بیچ میں بھی اس بات کا اظہار کر دیا. امام ابو حنیفہ کا درس چل رہا تھا, ایک عورت اپنے بچے کو ساتھ لے کر آئی اور کہا کہ یہ سیب یہ چاقو حضرت کے پاس جا کر دینا بیٹے, تھوڑی دیر وہیں رکے رہنا, اس کے بعد حضرت کیا دیں گے کیا بولیں گے واپس آنا. بچہ بھی عورت کے ساتھ لے کر گیا, حضرت کے سبق میں آیا, سلام عرض کیا, حضرت امی دیے. حضرت کے سامنے بڑے بڑے طلبہ جو حضرت کی امامت کے بعد امامت کے لائق تھے, اور اس درس میں حضرت امام ابو یوسف رحمت اللہ علیہ جیسا خاصی بھی بیٹھا ہے, امام محمد جیسا مجتہد بھی بیٹھا ہے, امام زبر جیسا قیاس کا امام بھی بیٹھا ہے, جو صرف 35 سال کی زندگی گزارا قیاس کی انتہا کو پہنچا, جو علماء جانتے اور پہچانتے ہیں, یہاں تک کہ امام محمد نے حضرت امام زبر کے متعلق کہا اور کچھ سال اگر امام زبر رہ جاتے تو پھر ہمارے دلائل مغلوب ہو جاتے, امام زبر کا قیاس غالب آ جاتا. یہ الفاظ صرف یہ حضرات علماء اور مجھ جیسے طلبہ جانتے ہوں گے. امام محمد نے امام زفر کے متعلق کیا کہا, اور کچھ سال اگر امام زفر زندہ ہو جاتے ہمارے دلائل مغلوب ہو جاتے, امام زفر کا قیاس غالب آ جاتا. ایسے طلبہ بیٹھے ہوئے ہیں, امام ابو حنیفہ سبق پڑھا رہے ہیں, اچانک بچہ سیب لے کر آیا. اور مدرسے میں پڑھنے والے جتنے طلبہ ہیں آپ ان سے پوچھ کر دیکھو کہ کتابوں سے زیادہ اساتذہ کے زبان کا فیض پانے کی کوشش کرتے ہیں, اور جو بھی بچہ قابل بنا وہ اساتذہ کے ڈائریکٹ زبان کے فیض کو پا کر قابل بنا. سامنے سامنے بیٹھ کے ہم بھی مدرسے کی دنیا دیکھے ہیں اور دیکھ رہے ہیں, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ تاحیات مدرسوں کے ماحول میں ہم کو رکھ, آمین. جنازے بھی اٹھے تو ہمارے مدرسوں سے اٹھے, پڑھتے پڑھانے ماحول سے اٹھے, ہمارے بچے ہمارے جنازوں پہ روئے ہمارے نجات کی کوئی گارنٹی نہیں. جب ہمارے شاگردان ہمارے جنازوں پہ روتے ہیں, یقیناً خبر پہنچنے سے پہلے نجات کے فیصلے ہو جاتے ہیں. اللہ, یہ
ये माहौल ही वैसा माहौल है मेरे दोस्तों। जब भी हमारे दौर में आपके दौर में देखे होंगे आशा तजा के पास अगर कोई खाने पीने की चीज आती है तो हम ऐसे घूरते जैसे माँ के हाथ में कोई चीज आती तो घूरते। जब हजरत के देने का तकरीबन इरादा नहीं होता इंतजार की हद हम पार कर देते तो जबरदस्ती पूछने पर मजबूर हो जाते हैं और उस्ताद से पूछने में कोई शर्म नहीं, माँ बाप से पूछने में शर्म नहीं, दादा दादी से पूछने में शर्म नहीं। अब ऐसे ही सेब और चाकू आया तलबा खुश हो गए कम से कम एक एक शाख तो जरूर मिलेगा। हजरत इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह बच्चे के हाथ से सेब लिए पूछा क्या है अम्मी ने भेजा है। अच्छा अच्छा कहा है अम्मी खड़ी हुई है क्या कहा बेटे इमाम साहब क्या कहेंगे क्या करेंगे क्या देंगे लेकर आना। इमाम साहब ने सेब को चाकू से काटा और कहा कि जाओ बेटे अम्मी को ये दे दो। अब सामने जो तलबा बैठे हुए थे उनका पेट जल गया या तो हजरत खाना था नहीं तो हमने देना था आया तो उसे मान भेजे इशारे पर बात कर रहा हूं मैं बहुत चल अपने उमान की तरफ आ जाऊंगा इंशाल्लाह सुनना इंशाल्लाह। जैसे ही बच्चा सेफ लेकर गया तो मां सेफ लेकर चले गई। इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह ने इमाम अबू हनीफा से पूछा हजरत सबक के बाद ये सेब का आना आपका ना खाना हमको ना देना फिर वो सेब का वापिस उसी को देकर भेजना ये क्या है हजरत ये तुम्हारे भी दिमाग में आया क्या सवाल ये कहीं को खाएंगे हजरत इमाम अबू हनीफा पर दिमाग में आया अरे मुंडी तुम्हें हलाओ कहीं को इमाम अबू हनीफा बच्चों को सेब काट कर नहीं दिए दिमाग में आया पूछे नहीं वो और बात है। और वो औरत सेब काटने के लिए इमाम अबू हनीफा के पास सेब क्यों देकर भेजी क्या उसे सेब काटना नहीं आता। सेब का देकर भेजना एक सवाल था सेब को काट कर वापिस करना एक जवाब था। उधर से इशारे में सवाल हुआ जिसको इमाम अबू हनीफा समझे मुफ्ती साहब की खिदमत में दूसरे उलमा की खिदमत में अर्ज करूं वो औरत सेब देकर भेजी और इसका भेजना इमाम अबू हनीफा समझते हो तो मुझे ताज्जुब नहीं इमाम अबू हनीफा न समझे तो फिर कौन समझे। लेकिन काट कर देने के बाद वो औरत समझ कर चले गई ये सबसे बड़ी अहम बात है। उस जमाने की औरतें भी जितना इशारा समझती थी ऐसे पूरे इलाके में एक औरत पैदा हो जाए तो फिर नस्लें आबाद हो जाए एक औरत ऐसे पैदा हो जाए फिर घरों के अंदर उलमा पैदा हो जाए ऐसी एक औरत हमारे इलाकों में पैदा हो जाए घरों के अंदर मुफस्सिरीन पैदा हो जाए मुहद्दिसीन पैदा हो जाए फुकहा पैदा हो जाए। इशारा इमाम अबू हनीफा का समझना आज तक बड़े बड़े मर्द हजरात अक्ल सलीम रखने वाले समझते नहीं इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के दौर की औरतें इमाम अबू हनीफा के रुकूज और इशारात को समझती थी। वो चले गए इमाम अबू हनीफा को इमाम अबू यूसुफ ने पूछा सेब का आना क्या है सेब का काट कर देकर भेजना क्या है। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया प्यारे अबू यूसुफ दरअसल उसका सेब को भेजना एक सवाल था मैंने काट कर उसका जवाब दे दिया। चूंकि वो औरत है सवाल करने में शर्माती है झिझकती है औरतें अक्सर इशारे पर सवाल करती है या दूसरों पर डाल कर सवाल करती है। उस औरत उस माँ ने सवाल किया अय्या में हैज कितने दिन है मैंने सेब काट कर बता दिया जब खून का कलर सफेदी से बदल जाए तो तू पाक हो जाती है। इशारे समझते थे आप वजाहत नहीं समझते मैं वही इशारा बताना चाहता हूं साजिशों का मुकाबला करने के लिए दबाव का मुकाबला करने के लिए दूसरी कौम परेशान हो सकती है लेकिन हम मोहम्मद के गुलाम को परेशान होने की जरूरत नहीं है हम अच्छे अच्छे हालात का मुकाबला कर सकते हैं। ये तकदीर काफी है दुश्मनों का मुकाबला करने के लिए चाहे वह दुश्मन इंसानी शक्ल का हो चाहे वह दुश्मन किसी वफा की शक्ल
होता है। इशारा समझे? समझ गए। आगे नहीं बढ़ना। जब तक हमारे अंकल का मुंह खुलता नहीं हमें क्या भी नहीं बोलना। जरा पाकी से भी इख्तियार करो बाप। दीवाना उठो मलीना कुंडिया, सबर करो, इंशाअल्लाह ताला जुबानें खुलेंगी, इकरार करेंगे, दावे होंगे, सर झुकेंगे, मांगने का वक्त आएगा। अब तो दुनिया के हालात बदलने शुरू हो गए हैं, बस मुसलमान को बदलने की जरूरत है। हालात खुदा बदलने के लिए तैयार हो, मुझे बदलने की जरूरत है, आपको बदलने की जरूरत है। मेरे हालात बदल जाए, आपके हालात बदल जाए, दुनिया से मुकम्मल रुख मोड़ ले, अल्लाह और अपने रसूल की तरफ हम अपने चेहरा कर ले, इंशाअल्लाह ताला ये फीसद काम हम कर देंगे तो हमारी तरफ से 99% काम अल्लाह कर देंगे। फौज से निकली दुश्मन की फौज 20 साल के जुल्म के बाद फौज निकली, निकलते निकलते किसी मुसलमान भाई से पूछने लगे कि भाई हम तो जा रहे हैं लेकिन एक सवाल है आपसे। क्या सवाल है? सवाल ये है मेरे भाई, जब भी हमारा और आपका मुकाबला होता आप बेसरोसामानी के हालत में हमारे सामने आते, आपके हाथ खाली या आपके हाथ आबाद भी होते तो हमारी ताकत के सामने आपके हाथों की ताकत जाहिरी तौर पर कोई बड़ी ना होती, फिर भी आप इस जुर्रत और हिम्मत के साथ मैदान में आते, आपकी जुर्रत और हिम्मत को हम देखते रह जाते। भाई जब मुकाबला शुरू होता हमारे निशाने ठीक रहकर भी चूक जाते, और आप तो बराबर देखते नहीं लेकिन निशाना बराबर जगह पर लग जाता, इसका राज क्या है? और एक बात हम आपसे पूछना चाहते हैं, मुकाबला करते वक्त आप अल्लाह अकबर कहते हैं, ये किस मिजाही का नाम है जो अब तक हमको नजर तो नहीं आया, लेकिन जैसे ही आप लोग मुकाबले के वक्त ये अल्लाह अकबर कहते हैं, पता नहीं कि हमारे हाथों की शक्ति भीड़ बनने क्यों बदल जाती है, हमारा कलेजा क्यों आ जाता है, आपके जुबानों से निकलने वाले नारे, आपके जुबानों से निकलने वाला ये जुमला, आपके जुबानों से निकलने वाला ये काम, हमारे पित्ते पानी क्यों हो जाते और भाई हमारे पैरों में लर्जा क्यों तारी हो जाता? तो उस आदमी ने जवाब दिया, ये उस मिजाइल का नाम है जिससे बड़ा कोई मिजाइल नहीं है। हकीकत में ये मिजाइल का नाम नहीं है, मिजाइलों के अंदर पवर पैदा करने वाली जात का नाम है। मिजाइलों के अंदर पवर पैदा करने वाली जात का नाम है। इसलिए मेरे दोस्तों हालात आ गए, इतनी दूरियां आ गई कि अब हमारी मुलाकात 6-6, 7-7 महीने हो रही है। ये जो करोना हमारे बेंगलोर को आया, आपके हैदराबाद को भी आया, अभी है कि चलेगा? अरे वो तो कहा है चलेगा, रास्ते से शहर में छह तो अजीब भूकू है, पूरा दिन सोता रात के लोगों को बाहर आता, इतवार और हफ्ते को बाहर आता, समझ में आई बात? बचत के लिए काम होता मालूम नहीं। अब इतनी दूरियां पैदा हो गई, मैं और आपका मुलाकात करना इस वबा की वजह से भाई भाई से मुलाकात नहीं हो रही, भाई की बहन से मुलाकात नहीं हो रही है, बहन की भाई से मुलाकात नहीं हो रही है, बच्चों की माँ बाप से मुलाकात नहीं हो रही है, माँ बाप की बच्चों से मुलाकात नहीं हो रही है। यहां तक के करीब में अभी 20-25 दिन हुए, एक साहब मुझे कुवैत से फोन करे, कुवैत से, कहां से?
कोई इससे फोन कर, मुझे नहीं मालूम इतने बेरंगे सवाल लोग मंजिल की करती बोल रहे, अच्छे सवाल सब ऐसे व्यक्तियों को पकड़ते, ऐसे बोली सभा को पकड़ते, ऐसे व्यक्ति सभा को पकड़ते, बेढंगा कौन सा सवाल लगता कि जिनको बंदे पकड़ते, और मैं भी इतना अच्छा आसानी से मिल जाता हूँ। एक साहब फोन कर बोले कि मौलाना बहुत परेशान है। क्या भाई परेशान है? फर्स्ट लॉकडाउन हुआ ना हजरत, उससे दो साल पहले मैं कोयम को आया सुबह, और जब मैं कोयम को आया शादी होते ही छह महीने में कोयम को आया, दो साल गुजर के आने वाला था, लॉकडाउन शुरू होगा, वैक्सीन के मसले आ गए, उधर से इधर नहीं, इधर से उधर नहीं, अब डेढ़ साल गुजर गए, वो दो साल ये डेढ़ साल, कितने साल हुए? साढ़े तीन साल में बीवी से दूर हूं, मेरा निकाह है क्या? साढ़े तीन साल शरीफ साहब दूर हूं, मेरा निकाह है क्या? मैं बोला तेरा दिल क्या मानता कि वो, अगर तेरा दिल बोलिया है मायूस हो जा, नहीं है खुश हो जा। इसलिए कि साहब की बीवी गुम की कहते गुम की, और साहब है ना पुलिस स्टेशन पे जाकर कंप्लेंट करने लगे, एफआईआर दर्ज करने लगे, इंस्पेक्टर साहब इंस्पेक्टर साहब मेरी बीवी गुम होकर तीन दिन हो गए, बहुत तलाश किया नहीं मिली, फौरन केस बुक की थी और तलाश की थी। इंस्पेक्टर साहब जो बैठे हुए थे उन्होंने बोले कि साहब माफ करना, ये पुलिस स्टेशन नहीं बल्कि पोस्ट ऑफिस है। तो फौरन शहर बोले थे माफ करना ऑफिसर साहब, खुशी में मैं कहा जाना बन गई। आ जाइए अल्लाह की तरफ, दुनिया बहुत हो गई, हमारा हाथ से ताल्लुक रहे के न रहे, अल्लाह की जात से उम्मीद है कि रहे, लेकिन अपने उलमा से अपना ताल्लुक मजबूत करो, वरना कोरोना आए कि ना आए, उलमा से अगर दूरियां हो तो ईमान कमजोर हो जाए, उलमा से अगर दूरियां हो तो ईमान कमजोर हो जाएगा। आज का हमारा जलसे का उम्मान है, उसके मुताबिक कुछ अशार पढ़ता हूं, अपने उम्मान की तरफ आता हूं। अजमत का आसमान सहारा हुजूर के, सुभान अल्लाह, अजमत का आसमान सहाबा हुजूर के, आका के तर्जुमान सहाबा हुजूर के, अजमत का आसमान सहाबा हुजूर के, आका के तर्जुमान सहाबा हुजूर के, इस्लाम की अरब से रसाई है, इस्लाम की अरब से अजम तक रसाई है, दरिंदा दास्तान सहाबा हुजूर के, यही हजरत सहाबा की अजमत ने, मैंने खुराने पाक की अजमत सहाबा के अकवान पर एक आयत तिलावत की, बल्कि आयत का हिस्सा मोहम्मद रसूलुल्लाह, ये सूरह फतह की आयत है, कुरान पाक का एक सूरह है सूरह फतह, नोट करते जाना नौजवानों, में मदद से बात नहीं नौजवानों से बात करूंगा, क्योंकि मदद की दुआओं की जरूरत है यार, धक्का हुआ अगर कोई तबका है तो नौजवान तबका है, अधीश आदिश बच्चों ने बड़ी बड़ी अच्छी बात पढ़ी, सवल्ला सीखा, लेकिन आज के दौर का नौजवान छोटी छोटी बातों को सामने रखकर पिसल्ला सीखा, आलिम के कहने पर उतना जल्दी आता नहीं जेब में डालना, एक जाहिल के कहने पर अपने ईमान का सौदा कर रहा है। अरे कोई मौलाने तकरीर करे, सदन याफ्ता बयान करे और इसका दिमाग बदल गया तो कुछ तो मानने वाली बात है, दाढ़ी बनाने वाला बयान कर रहा है, पिसल वाला नौजवान जिसके सर पर टोपी नहीं पिसल रहा है नौजवान, मगर
मदरसे में पढ़ ना तो दूर की बात, मदरसे के सीढ़ियों में खनम तक नहीं रखा, उसकी तकरीर सुनकर फिसल रहा है। जिसे पुराने पाक का तर्जुमा व तफसीर करना तो दूर की बात है, सही तौर पर कुरान की तिलावत करना नहीं आता, उसकी बातें सुनकर फिसल रहा है। आज जो कभी किसी उस्ताद के सामने बैठने की सआदत के लम्हात नहीं पाया, ऐसे
कर लो,
मजलिस में हम मोबाइल को वोट देते हैं और गंदी गंदी तस्वीरें आती है या वक्त को बर्बाद करने वाले स्टेटस आते हैं, वहां से भी फरिश्ते चले जाते हैं। इसलिए कीमत से बचो, कीमत से बचो, कीमत से बचो, क्योंकि कीमत के अंदर तीन बड़े गुना जाती होंगे। ये गुना कौन सा? इंसान दो दो शब्द हराम है, एक शर्त की वजह से, एक इंतहाई दर्जे नजासत की वजह से, एक सूअर का गोश्त, एक इंसान का गोश्त, ये दो गोश्त इंतहा दर्जे पर हराम है। इंसान का गोश्त इसलिए हराम कि इंसान के अंदर बड़ी अजमत है, अल्लाह की शाहकार मखलूक है, अल्लाह ताला ने इंसान को खलीफा बनाया है, इसलिए इंसान का गोश्त हराम है। सूअर का गोश्त क्यों हराम है? इंतहा दर्जे पर गलीज और नजिस जानवर है, जिसकी नजासत को गहराई में उतर कर समझने की जरूरत नहीं है। नाम ही से वाज़ेह हो जाता है, उसके शक्ल और सूरत ही से वाज़ेह हो जाता है। जो लोग सुमर से मोहब्बत करते हैं, सुमर का गोश्त इस्तेमाल करते हैं और जानवर की चर्बी इस्तेमाल करते हैं, खाते हैं और खिलाते हैं, खाने और खिलाने पर जबरदस्ती करते हैं, मुझे बड़ा ताज्जुब होता है। कम से कम उस जानवर पर जरा गौर कर लेते तो फिर तुम्हारा ईमान तो नहीं है, तुम्हारा जमीर उत्तर देता भला ये जानवर खाने के लायक भी है, भला ये जानवर खाने के लायक भी है। दो चीजें बड़े सख्त हराम है, ये बुरा जानवर खिंजीर, आपको समझाने के लिए बार बार नाम लेना पड़ता है। बताओ गाली के अगर कोई इस जानवर का नाम ले लेता है तो बिहू गाकली में लिखा है कि 40 दिन तक दुआ कबूल नहीं होगी। और बाज लोग तो अहमद ऐसे होते हैं, बच्चे को गाली देने जाते खुद को गाली दे लेते हैं, नकले कुफर कुफर में दर्शक सुवर का बच्चा होती अपने बच्चे को, बच्चा तो बच्चा हो गया सुवर गाली तो दो तो दिए तो सूच को दो हमारे बंदी में बोलते हैं भी बोलते उल्लू का पट्टा, उल्लू के बच्चे को पट्टा रहते उर्दू में उल्लू का पट्टा बोलते, हमारे बच्चे को उल्लू का पट्टा बोलते, उन्हें पट्टा है कि नहीं हुआ कि इन्हें तो अपने आप में उल्लू होगा। गाली तो देना नहीं मेरे भाई, देने से पहले जरा सोच लो कहीं वो गाली तुम्हारे ऊपर वाकई होती कि नहीं होती है। मैं तो समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूँ, फराते भी तो समझाने के लिए जिक्र किया, इन्ना हर्रमा अलैकुम अल-मैता वद्दमा वलहमल खिंज़ीर। कर्नाटक के एक मशहूर शहर में एक मौलाना को इमामत से निकालना है और मोदी साहब को इमामत से निकालना जितना आसान काम है उतना आसान काम तो जोरों को निकाह से निकालना भी नहीं। अब तक मुफ्ती साहब के घर में बैठा हुआ था, ये फोन आया हमारे हदी साहब के साथ थे, वो बोला कैसे भी ढंग के फोना, अच्छे फोना, खुशखबरी के फोना, हजरत बेटा पैदा हुआ कम फोना आते, बाबा मर गई ज्यादा फोना आते, समझ में आई बात है। आपकी दुआ से नेक बीवी मिली हजरत, ऐसे फोना नहीं आते, फौरी लड़कों बढ़ती हजरत एक फोना आते। एक साहब को मैंने पूछे मेरा निका तुम्हें पढ़ाई को सिद्धू की आयत छोड़ डाली कर रहे मैं बोला कैसे की आयत छुट्टी बात मुझे मालूम नहीं, तू न सुन लो बता कैसे छुट्टी बोल पड़ता तू नीला लड़कों मरा था हमारे ऊपर मुसीबत हमें निका में आयत छोड़ डाले क्या करते तो जिस जगह का इंतखाब करा नहीं वो जगह इतनी खराब थी, पूरा कुरान पढ़ा थी भी जोर सुधरती नहीं, वही सी जगह इंतखाब कर लो मुसीबत हमारे गले में, हमें बोले से जगह करता, हमें बोले से सराई पर अमल करता, हैदराबाद ही के अंदर जन्नत का मजा मिलता। समझ में आई, मरने के बाद जन्नत में जाना कमाल नहीं है, मरने से पहले मियां बीवी की जिंदगी में इतनी मोहब्बत होना कि खुदा की कसम हमारे झोपड़े में जन्नत का मजा मिलना। अल्लाह करे कि ऐसी बच्चियां हैदराबाद में हो, आमीन। मैं बेंगलुरु से रिश्ता लगाऊं भाई तो और अजमत वाला हराम,
गीबत करे तो ये तीन हुरमत उस पर वाकई हो जाती है। हदीस में आता है कि जिसकी गीबत करती है, मिस्टर एक्स मिस्टर वाई की गीबत किया तो मिस्टर वाई की पूरी नेकियां मिस्टर एक्स को चले जाते हैं। हमारे बुजुर्गों के अखलाक में दाखिल है, उनके काम में अगर बात पहुंचती कि फला साहब ने आपकी गीबत की है तो वो तोहफा देकर भेजते अल फुरूक दिरहम दीनार अशरफिया, जाओ जाकर हमारी गीबत करने वाले को देकर आओ। हजरत वो तो आपकी गीबत किया, अरे गीबत किया अपनी जगह पर रखो, उसके एहसान के सामने ये फल फ्रूट दिरहम दीनार अशरफिया कोई नहीं। तुम्हें नहीं मालूम कि हमारे आका ने क्या फरमाया, अगर कोई आदमी किसी की गीबत करता है तो उसके नेकियां जिसकी गीबत करते हैं उसको चले जाते हैं, बगैर मेहनत के उसकी नमाजें मेरे नामे आमाल में आ गई, बगैर मेहनत के उसके रोजे मेरे नामे आमाल में आ गए। अगर जिंदगी में तिलावत किया है तो वह तिलावत मेरे नामे आमाल आए, इतना बड़ा एहसान उसका हुआ है तो बदले में कुछ अशरफियां दी तो क्या हो गया। इतना यकीन था हमारे बड़ों को। सुनो मैं ये बात क्यों बोल रहा हूँ, हजरत सहाबा बताने के लिए पेश कर रहा हूँ। जिंदगी में दुनिया में अगर कोई किसी की गीबत करता है तो उसके नेकियां उसको चले जाती हैं। अल्लाह ताला सहाबा से इतनी मोहब्बत करता है कि ऐ सहाबा, सारी कायनात को मोहब्बत के सदके में पैदा किया, अल्फाज रखना, सारी कायनात को मोहम्मद के सदके में पैदा किया, याद रखेंगे अल्फाज। ऐ सहाबा, सारी कायनात को मैं मोहम्मद के सदके में पैदा किया और तुमको मोहम्मद के वास्ते पैदा किया। अबू बकर, तुमको मैं मोहम्मद के लिए पैदा किया। उमर, तुमको मैं मोहम्मद के लिए पैदा किया। उस्मान, तुमको मैं मोहम्मद के लिए पैदा किया। बिलाल, तुमको भी मैं मोहम्मद के लिए पैदा किया। पहले कलोटे बिलाल को मोहम्मद के लिए क्यों पैदा किए, मोहम्मद तो इतना हसील है कि देखने वाला देखता नहीं जाता। सामने हमें कोई चीज पेश करना तो डर होता नहीं होता, हमें कितने एक्सपर्ट ड्राइवर आ गए तो भी पुराना ड्राइवर बाजे बैठ गया स्टेरी हल्दी फितरत है। कितने अच्छे खाली साहब रह गए तो भी हमारे पीछे हमारे हजरत आ गए तो हम नहीं अटकने की जगह भी अटक जाते, क्या खाली साहब, ये फितरत है। बच्चा अच्छा पढ़ रहा है, उम्र में छोटा नहीं हुआ लेकिन अंदाज अच्छी है, पढ़ने का अंदाज अच्छा है। अब उसके सामने हमें पढ़ना करना सपना कमर भरना को कैसे इजाजत दिया बच्चे से। हमारे बच्चों की छोटों की भी अदब करना सीखो, बच्चा समझकर उसे न छोड़ो। आज बच्चा है, इंशाल्लाह चंद साल नहीं गुजरेंगे ये कुर्सी उसकी है, ये मुंबर उसका है, ये मेहराब उसका है। हमारी ये आदत बहुत बुरी है मेरे दोस्तों, किसी चीज पर हमारा कब्जा हो गया तो पूरी जिंदगी हमें सेकंड लेन को आगे बढ़ाने के लिए तैयारी से नहीं होते। अब जो पार्टी हुकूमत कर रही है मुल्क में उसकी हजारों खामियां अपनी जगह पर, लेकिन एक खूबी है जिसे आप नहीं जानते, ये आजिज जानता है। उनके हालात पर भी मैं बड़ी गहरी नजर रखता हूं अल्हम्दुलिल्लाह। इस पार्टी के अंदर अपने छोटों को आगे बढ़ाने का मिजाज पड़ा है, अगर वो मिजाज जो हमको हमारे सहाबा से मिला खत्म, अगर वो मिजाज जो हमको हमारे सहाबा से मिला अगर उस मिजाज को हम अपना लेते, रब्बे काबा की कसम कम से कम इस मुल्क में हमारी ये हालत ना होती। एक 10 साल में काउंसलर बन गया था, तो बन कौन, तो भी काउंसलर छोड़ दिया
15 तीन मर्तबा में इलेक्शन जीत गया था एमएलए बना बस अब तू तेरे पीछे में डाक भट्टो छोड़ कर दिया। 15 साल से मैं एमपी हूं भी अब तू एमपी बन जा कुछ भी छोड़ कर दिया। हमारे छोटों को जब तक हमें छोटे समझेंगे हम दुनिया से जाते वक्त हमारे छोटे छोटे ही रहेंगे। हमारे छोटों को जब हम अपना बड़ा समझेंगे तो इंशाअल्लाह हम जाते वक्त ये कौम ये मुल्क ये मिल्लत खाली नहीं रहेगी। हम हमारे कौम को हमारे मुल्क को एक करोड़ की सब देकर जाएंगे। गर्व शार सुनो बिलाल की अल्लाह के रसूल को मिले चाहे तारे ही का देखी तो इसलिए
लिए बिलाल को पैदा करके अल्लाह ये बताना चाहते थे, मेरा मोहम्मद अगर किसी से मोहब्बत करता है तो बुनियाद ईमान है, बुनियाद उसका कलम में है, बुनियाद उसका ईमान है, बुनियाद कलम नहीं है। एक तरफ हसीनों का हसीन जाहिरी तौर पर, हकीकी तौर पर मेरा नबी इंतहा दर्जे पर हसीन, और हजरत बिलाल जाहिरी तौर पर तो काले कलर के, और आप जानते हैं कि फितरत में हमारे इस इलाके में अरब में साउथ अफ्रीका, अफ्रीका छोड़कर वेस्ट इंडीज छोड़कर ऐसे जो इलाके हैं जहां काले ही लोग पैदा होते हैं, उन इलाकों की आदत छोड़कर हमारे हिंदुस्तान, पड़ोसी मुल्क में, फिर सऊदी अरब, अरब के जितने ममालिक हैं, इस्लामी जितने ममालिक हैं, कोई बहरीन सब है ना, यहाँ पर हमारी अपनी तबीयत क्या बोले तो कोरे तुम को ज्यादा पसंद करते हैं, तो तेरी काले हुए तो नाराज होना होगा, बोल मुझसे फितरत बता रहा हूँ, दिल पाक रहा तो बस कलर लेकर कैपी को पीना धोखो, कितने गोरे हैं जिन पर आज तक खुदा की रहमत की नजर नहीं पड़ी, कितने काले ऐसे हैं रोजाना तहज्जुद के वक्त हूर अल्लाह से दुआ करती है कि मेरे रब इस तेरे बंदे से मेरा निकाह कर, एतबार कलर का नहीं मेरे दोस्त, एतबार दिल का है, एतबार रंग रूप का नहीं है, वक्त होता तो बताता मुझे आगे बढ़ना है, और वक्त को समेट कर मैं अपना उन्वान पेश करना चाहता हूँ, और मेरी ताकत भी नहीं, मेरा एम भी नहीं, मैं तो तालिब इल्म हूँ, अजमत सहाबा बताना चाहता हूँ मैं आपको कुछ अल्फाज से, इस सहाबा हुजूर के लिए खास पैदा हुए, अल्लाह खास जमात बनाकर पैदा किया, फितरत एक चाहती हमारी गोरे हो, इसके वास्ते गोरा बच्चा पैदा हुआ तो खुश हो जाते, काला बच्चा पैदा हुआ तो हमारा बच्चा हमें खुश होना चाहिए, काला बच्चा ना बोलो कचरे की पट्टी में कुछ भी फेंक सकते नहीं फेंकता, हमारा बच्चा कैसा रहा तो भी उन्हें चांद का टुकड़ा, वो अल्लाह ताला मोहब्बत माँ बाप के दिल में रख दिया, माँ के हाथ में काला बच्चा किसी महफिल में जाती है तो वो चांद के टुकड़े जैसे कुछ बच्चे फिरते हैं, वो बच्चा को देख की माँ अपने बच्चे को बोसा देती, ऐसे हजार बच्चे मेरे बच्चे पर कुर्बान, बोलती नहीं बोलती है, इसलिए देखने के लिए रंग की जरूरत नहीं होती, देखने के लिए रिश्ते और फितरत के निगाहों की जरूरत पड़ती है, देखने वाला जैसे देखता है दिखने वाला वैसे नजर आता है, हुजूर बैठे हुए हैं एक दुश्मन गया गालियां देते हैं वे अलियाज बिल्ला, हुजूर ने फरमाया सदक था बिल्कुल सही कहा, हुजूर को गालियां दे रहा हुजूर ने सच कह रहा अलियाज बिल्ला नऊज बिल्ला आप भी कह दो नऊज बिल्ला, हुजूर को कह रहा तो तू ऐसा है तू ऐसा है, हुजूर ने कहा सही बोल रहा है, फिर थोड़ी देर के बाद एक आशिक गया क्या रसूलल्लाह कितने प्यारे नजर आने के लिए, हर लम्हा ऐसे मालूम हो रहा है कि हुस्न पे इजाफा ही इजाफा, कितने खूबसूरत है या रसूलल्लाह, आका ने फरमाया सदक था तूने सच कहा, बाजू जो सहाबी थे उसने कहा या रसूलल्लाह दोनों की बात को आपने सच कहा, क्या ताबीर और तफसीर है, आका ने फरमाया यहाँ मिसल आईना मोहम्मद बैठा है, गुजरने वालों के लिए आईना बनकर बैठा हूं, देखने वाला जाते जाते आईना देखकर जा रहा है, उन्हें मुझे नहीं मेरे आईने में उसे अपना नजर आ रहा है, इससे जो नजर आ रहा है वो उसे गाली दे रहा है। हमारे मुल्क में भी कुछ लोग हमको गालियां देते हुए, हमको फिक्र करने की जरूरत नहीं है, साफ बोलता कब तक रे आईना का देखते रहते तुम ना, हमें पूरे इस मुल्क के मुसलमान आईना, हमना कोई दहशत गर्द कहता है तो हमें नाराज होने की जरूरत नहीं, हमारे आईने में वो भुक्कू अपनी तस्वीर देख रहा है, हमना कोई देव दुआई कहता हमने गर्मी नहीं
मिसले आईना है। तो हजरत बिलाल काले कलर के, कितनी तो इंसान को काले पर से मोहब्बत ज्यादा नहीं होती, इसीलिए किसी को बच्चा काला पैदा हो जाता है, क्या करना। अब कोई क्रीम ऐसा नहीं है कि उस काले को गोरा बना सके, है क्या हैदराबाद में? अगर है तो मुझे तोहफे में दे ना, तो काले ही पूछना नहीं था। अल्लाह बनाया तुम्हें, अब क्या करना, बच्चे को काला होगा ना। तो माँ बाप बोलते हैं काम करो, नाम तो भी गोरा रखो, चांदा नाम के भी गोरा रखो, चांदा शाह। इधर बिलाल को अल्लाह तबारक व तआला काला तो बनाया, लेकिन बनाया मोहम्मद के। बिलाल हमने तुमको हमारे मोहम्मद के लिए बनाया। والذين معهم हम ने तुमको हमारे मोहम्मद के लिए बनाया है। एक पॉइंट बता रहा हूं, गौर से सुनना, इन उलमा की तवज्जो हाथ से मेरा रब दे रहा है, मेरे असातिज़ा की दूतियों के सदके दे रहा है, मेरे वालिदैन की दुआओं के सदके दे रहा है। सहाबा की मोहब्बत में बात करते हैं तो रब काबा की कसम, सहाबा की अरवाह भी मुतवज्जा हो जाती है। सुभान अल्लाह। सहाबा की मोहब्बत में बात करते हैं तो सहाबा की अरवाह भी मुतवज्जा हो जाती है, और वो बातें भी जहन में आ जाती हैं जो हकीकत होती है कभी बड़ी नहीं होती। ये सब तवज्जुहात का असर होता है। ये लोग याद रखें, आप क्या मोहल्ले का बन, अमीर पेट के नौजवानों ये बात याद रखना, अल्लाह का वास्ता दे रहा हूं, ये भाई तुम्हारे पास अमानत रख रहा हूं, इन बातों को सुनकर भी अगर सहाबा के एक लाख हिस्से करके एक हिस्से में भी फर्क आएगा, मेरे रब की कसम हशर के मैदान में तुम्हारा दामन ये आजिज नहीं छोड़ेगा। कायनात मोहम्मद के सदके में बनी, सहाबा किसके लिए बने? मोहम्मद के लिए बने। बिलाल भी, बिलाल भी मेरे आका से अस्लाम के लिए बनाए गए। क्यों? बिलाल हमने तुमको मोहम्मद के लिए बनाया, काला बनाया, मोटे होंठ बनाए, मोटी बड़ी नाक बनाई, मोहम्मद के लिए बनाए गए हो। तुम जब ईमान लाकर मोहम्मद की मजलिस में दाखिल होंगे, तुमको मोहम्मद की मजलिस में वो मकाम मिलेगा, बाद हैसियत को सामने रखेंगे तो वो मकाम अबू बकर को भी नहीं मिलेगा। तुमको हमने मोहम्मद के लिए पैदा किया, बल्कि हमने तुमको मोहम्मद की तसल्ली के लिए पैदा किया। अल्फाज, हमने तुमको मोहम्मद के लिए पैदा किया, मोहम्मद की तसल्ली के लिए पैदा किया। जमाना देखता रह जाए, सारी दुनिया के हमने बादशाहों की मजलिसें देखी, लेकिन मोहम्मद की मजलिस का आलम ही कुछ निराला। इसकी मजलिस में गोरे पीछे काला खड़ी, इसकी मजलिस में अमीर दूर गरीब खड़ी। बिलाल तुम्हारे साथ मेरे मोहम्मद का सुलूक ऐसा होगा, वो सुलूक सारी दुनिया के लिए नसीहत बन जाए, सारी दुनिया के लिए नमूना बन जाएगी। आइंदा चलकर अगर कोई गोरा काले को दूर करेगा, उसके लिए ये सबक पढ़ाया जाएगा कि अरे कभी मोहम्मद ने बिलाल को दूर नहीं किया, उसका कलमा पढ़कर तू काले को दूर करता है, उस बिलाल को तो अल्लाह ने नबी की तसल्ली के लिए पैदा किया। एक मरतबा कसाई से कोबरा में लिखा है,
एक मरतबा अल्लाह के रसूल मेराज को गए, सिदरतुल मुंतहा से आगे जब भी सफर हुआ बेदारी की हालत में होके काफ की हालत में उलमा तस्वीर फरमाते सिदरतुल मुंतहा से आगे 40 पर 5 मरतबा हुजूर को मेराज हुई, एक मरतबा बेदारी में, 40 पर 4 मरतबा ख्वाब में, 40 पर टोटल 5 मरतबा भी सिदरतुल मुंतहा से आगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हा अल्लाह के दरबार में हाजिर हुए, चाहे वो बेदारी की हालत में हो या काफ की हालत में हो, सिदरतुल मुंतहा से आगे जिब्राइल हुजूर के साथ नहीं थे, एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के दरबार में हाजिर हो रहे हैं, सिदरतुल मुंतहा से आगे गुजर रहे हैं, तन्हा थे। सिदरतुल मुंतहा तक पहुंचकर हजरत जिब्राइल ने कहा, या रसूल अल्लाह अब आप आगे जाइए, ये वो सफर है, आपसे पहले न कोई गया न आपके बाद कोई जाएगा, यहाँ तो जाने की इजाजत परमिशन और जाने का शरफ एक पैगंबर से आपको मिला। जिब्रील आई नहीं या रसूल अल्लाह, आगे की मंजिलें इतनी जमान और जलाल से पुर है, अगर एक बाल के बराबर भी जिब्रील आगे जाएगा उसके 600 पर जल के खाक हो जाए, बरकत वो चिड़िया कंधे के पर नहीं, ये पर अगर हजरत जिब्राइल खोल दे सातों जमीन सातों आसमान उस पर के आगोश में आ जाए, एक पर ऐसे कितने पर 600 पर, अगर एक बाल के बराबर भी आगे जाएगा जिब्राइल जल के खाक हो जाएगा, मेरे नबी की अजमत और ताकत पर कुर्बान हो जाए, आगे जा रहे हैं अकेले जगह जाना बोले तो एक किस्म का जरा खौफ होता, सोच मेरे आका भी बशर थे, आपके अंदर उम्मीद भी थी, आपके अंदर खौफ भी था, आपके अंदर जिद भी था, आपके अंदर भुका भी था, आपके अंदर भूख भी, सब इंसानी जितने तकाजे थे वो तमाम तकाजे मेरे नबी के अंदर थे, ये बड़ी गहरी बात है। आगे जा रहे हैं, किसी के चलने की आवाज आ रही है, ऐसा महसूस हो रहा है कि वो चलने का अंदाज जाना पहचाना मालूम हो रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहचान लिए कि ये जानी पहचानी आवाज है, ये चलने की गौर फरमाते हैं मेरे आका, आपके आका, कायनात के आका, तो महसूस मालूम होता है कि ये हजरत बिलाल की चलने की आवाज है, महसूस होता है कि ये हजरत बिलाल के चलने की आवाज है। गौर कर देखते हैं तो बिलाल नजर नहीं आते, लंबी हदीस है, सड़क पर उलमा की लंबी बहसें हैं, अपनी जगह पर रखो, लेकिन हजरत बिलाल की इस चलने की आवाज को सुनकर तन्हाई में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली नसीब होती है, अल्लाह के पास मुलाकात, एक लंबा सफर, गुफ्तगू, ज़ियारात, अताया सब करके वापस आते हैं, हजरत बिलाल से मुलाकात होती है, हुजूर ने फरमाया बिलाल मुबारक, मैंने जन्नत के सहारा में तेरे चलने की आवाज महसूस की, जब अंदर जाकर मैंने पूछा कि किसकी आवाज है जानी मानी मालूम होती है, जन्नत के अंदर के फरिश्ते कहने लगे कि आपका गुलाम बिलाल की आवाज है, बिलाल, बिलाल, जब हमारा कोई नजर आता है हैदराबाद आया हुआ कि फिर कौन भी बंगूर वाला नहीं, कौन तो भी बंगूर वाला बनकर बोला तो खुशी होती नहीं होती, आप बंगलूर को आ जाए हैदराबाद वाले कोई मिल गए क्या खुशी होती है, अल्लाह ताला सबको हज नसीब फरमाए, दुआ करो दुआ करो मेरे दोस्तों, हरम शरीफ के दरवाजे यहूदियों ने बंद रखा है, मैं तो जुमे के अभी करीब खुदे ने भी कहा था खुदा करे कि आवाज सारी दुनिया में फैल जाए, जब तक इस बंदिश के खिलाफ सारी दुनिया के उलमाए किराम नहीं लगाएंगे दरवाजे उम्मत के लिए नहीं खुलेंगे,
ये शाह सलमान हो के मोहम्मद बिन सलमान ने दरवाजे पर नहीं किए हैं, हरमैन शरीफ के यहूदियों ने बंद किए हैं। आवाज उठेगी तो खुलेंगे दरवाजे, और सारी दुनिया के सते अव्वल के हजरत उलमा, तमाम ममालिक के हजरत उलमा की खामोशी मुझे तो मालूम नहीं हो रही है कि इनकी खामोशी का राज क्या है। इतना चाहिए क्योंकि मक्का किसी के बाप का नहीं, पूरी उम्मत का है। मदीना किसी के बाप का नहीं, पूरी उम्मत का है। काबा शाह सलमान के बाप का नहीं, मोहम्मद बिन सलमान के दादा का नहीं, पूरी उम्मत का है। रोज़े अक्दस उसमें आराम फरमा पैगंबर, वो किसी खास शहर और मुल्क के लिए नहीं आया। वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलम नहीं, वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिल आलमीन लाल आलम। उसके दरवाजे खुलने चाहिए, आवाज उठनी चाहिए, तहरीकें उठनी चाहिए। दोस्तों यूं ना समझो कि मिसाइलों में ताकत है, तलवारों में ताकत है और हथियारों में ताकत है। आपको नहीं मालूम अल्लाह ताला ने उलमाए उम्मत की जुबानों में जो ताकत दे रखी है ना, वो ताकत का अंदाजा दुश्मनों को नहीं होता। आवाज़ उठे इंशाअल्लाह ताला दरवाजे खुल जाए। अल्लाह सबको हज नसीब करवाए। अरफात का मैदान आप देखे होंगे, बहुत बड़ा मैदान है, नफसी नफसी का आलम हमने देखा है। अल्लाह ताला हमें सआदत नसीब फरमाई है, कबूल फरमाए। आप भी देखे होंगे ऐसे लाखों के मजमे के बीच में, अगर किसी हाजी से कभी बात करने का मौका मिल गया, हाजी हाजी कहा कि वहाँ इंडिया बोलते, पहले इंडिया बोल गया, इंडिया, अरे मैंने इंडिया का बोल, एक तारुफ हो गई तो तसल्ली पैदा हो गया, इंडिया में देखो ऐसा गहरा जब तारुफ हो जाता है, यूं महसूस होता है कि अरबाब के मैदान में बहुत बड़ी दौलत दी गई। अपनों का एहसास अजनबी जगह में बहुत बड़ी तसल्ली, अपनों का एहसास, अपनों का तारुफ अजनबी जगह में बहुत बड़ी तसल्ली। अल्लाह ताला ने बिलाल को मोहम्मद के लिए पैदा किया, मोहम्मद की तसल्ली के लिए पैदा किया। बिलाल मुबारक हो, तुम तो नहीं पहुंचे, तुम्हारी आवाज पहुंची। ये लाखसाई से कुबरा अल्लामा जलालुद्दीन सूती की जिल्द ऊपर उठा कर देखो, 1,20,000 पर 3,990 पर 9 अंबिया, नबियों की तैदाद में 3 रिवायतें आती है, 1,24,000, 1,80,000, 2,60,000, 3 रिवायतें हैं, 2,60,000 ही को पकड़ लीजिए, क्योंकि अंबिया की कसरत जमीन के लिए रहमत, अंबिया की कसरत जमीन के लिए रहमत। 2,60,000 होके 1,80,000 होके 1,24,000, इन तमाम नबियों की उम्मत में किसी नबी की उम्मत के किसी फर्द की आवाज जन्नत में नहीं सुनाई गई, सिवाय मेरे नबी की उम्मत में दो ही फर्द ऐसे गुजरे हैं, सहाबा में वो भी जिनकी आवाज वक्त मेराज, जिनकी आवाज वक्त मेराज आशा में जन्नत देखते वक्त सुनी, एक हजरत अबू बकर, एक हजरत बिलाल, एक हजरत अबू बकर, एक हजरत, कुछ लोग कहते हैं आमद नादान, अबू बकर अली अज़बिल्ला जहन्नमी है। अगर अबू बकर जहन्नमी होता
उसकी आवाज जंगल में कुछ नहीं। चलो भाई आवाज जन्नत में सुनाई देना तो दूर की बात। अल इयाज़ु बिल्लाह, अगर अबू बकर जहन्नमी होते, नबी के बाद वो 1450 साल से आराम कैसे करते, तो सोचने की बात नहीं, दिमाग है तुम ना नहीं पूछ रहे है बाबा, हाँ जो बोल रही उनको पूछ रहे। हुजूर के बाद वो साहब अल्लाह। अगर इजाजत हो तो नाम के लोग इन शियाओं से पूछो, इन शियाओं से पूछो, इन शियाओं से पूछो, इससे बड़ी अबू बकर के जन्नती होने की दलील क्या है कि नबी के आगोश में उसको जगह मिले। हिंदुस्तान के बादशाह होने से एक बादशाह शाहजहां, मालूम? अरे मालूम, आगरा में हुए शाहजहां का कभी मालूम नहीं होता हमारे नौजवानों को। ताज महल बनाया ना मालूम? अब ताज महल कहीं को बनाया अल्लाह का बंदा है? बीवी की मोहब्बत की दलील और सबूत। लेकिन इत्तेफाक क्या बोले तो शाहजहां की बीवी क्या थी? शिया थी। एक मरतबा शाहजहांपुर ने अपने मसलक की दावत दी, जाओ क्या इशारा समझे यहाँ के मजलिस के लायक थे। अगर हम आपको न चाहते तो आपकी मोहब्बत की तारीफ ताजमहल की शक्ल में क्यों बनाते? अच्छा, इतनी चाहत है आपको हमसे जी, तो फिर हमारा मसलक क्यों खबर नहीं करते और शिया क्यों नहीं करते आप? आजकल नौजवान पूछते हैं हजरत या कोई सुन्नी बच्चे मर गए तुझे जाकर शिया बच्ची नजर आई सो? मैं जब बात करता हूं तो मैं तन्हा साफ साफ मोहब्बत करना चाहिए करना था इसमें हम लोग जल्दी बोलो नहीं तो बोल करेंगे आप। छोड़ो से पकड़ो नको, ऐसा करे तो भी जरा धर्म और मसलक भी तो देखो। करना नहीं बोल के बोलो से बात पे बात में बयान का खाली मुक्तान बयान कट करता हूं तो स्टेटस में डाला में नजर सब करे तो मजहब देखो वाले लोग को तुम्हें हैदराबाद में होंगे बेंगलुरु में मेरा दरवाजा उठेगा। करना
इस पहले था जिनमें तशद्दुद नहीं था, तअस्सुब नहीं था, अब मसलक भी मजहब बन गया है। इसलिए अपना मजहब अपना मसलक कभी न छोड़ो, अपना मजहब अपना मसलक कभी न छोड़ो। अब मसलक मसलक नहीं है हैदराबाद के मुसलमान, अब मसलक मजहब तक जा पहुंचा है। मैं माफी चाहता हूँ, वक्त का तकाजा है, कल 10 बजे फिर मुझे बंगलौर में एक प्रोग्राम है, ये बाकिया बोलकर मैं अपनी अधूरी बात छोड़ दूं। फिर कभी इंशाअल्लाह ताला उलमा आपके सामने इन आयात की पूरी तफसीर और तशरीह आपके सामने रखेंगे। सहाबा की अजमत अपने दिल से हरगिज न निकालो, वो ईमान खोखला हो जाता है जिसके दिल में सहाबा की अजमत नहीं होती। जरा ये तो सोचो, हुजूर ने दीन सहाबा को दिया, सहाबा सारी दुनिया में फैल कर हम तक दीन पहुंचाए हैं। सहाबा को हुजूर ने दीन दिया, हमको सहाबा ने दीन दिया। इन मोहसिनीन के खिलाफ में हमारे ख्याल हजरत अमीर माविया के बारे में दाढ़ी बनाने वाला रिसर्च कर रहा है। इस मुल्क का खामोश जमहूरी न होता तो फिर उनकी बैल बकरे की तरह सदा कर दिया जाता। तुम्हें क्या मालूम हजरत अमीर माविया का महान क्या है? और कल क़यामत में तुमने पूछेगा भी नहीं अल्लाह ताला, अमीर माविया के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पूछेगा। तुमको तुम मुझको हमारे ईमान के बारे में सवाल करेगा अल्लाह ताला, हमारे अमाल के बारे में सवाल करेगा। दी का उम्मत इख्तलाफ सहाबा के बीच में हो, इमाम अहमद बिन हम्बल
करीब तरीन जमाने का इमाम है। हमसे ज्यादा सहाबा को जाना व पहचाना है। सहाबा की अजमतों की रिवायात लाखों अजरत इमाम अहमद बिन हम्बल को याद है। इमाम अहमद बिन हम्बल से पूछा गया दो सहाबा, इनका एक अमल इनका एक अमल है। अमल में दो सहाबा के दरमियान इख्तलाफ, अमल भी मुख्तलफ ही है। तो ऐसे वक्त में हम सहाबा के बीच में गौर व खोज करके नतीजा निकाल सकते हैं। अल्लाह जज़ाए खैर अता फरमाए इमाम अहमद बिन हम्बल को। इमाम अहमद बिन हम्बल ने कहा तू कौन होता है कि दो सहाबी के दरमियान में फैसला करने वाला, तुझे तहकीक करने की जरूरत नहीं। अगर ये सहाबी का अमल पसंद है तो इस पर अमल कर ले, नहीं तो उस पर अमल कर ले, लेकिन तहकीक न कर। सहाबा
हजरत उलमा और मुफ्तियान से गुजारिश करो इस सिलसिले को जारी रखें, मुहर्रम तक खास न करें, बल्कि इंफिरादी तौर पर सहाबा की अजमतों के जलसे, जलसे सीरत अबू बकर, जलसे सीरत उमर, जलसे सीरत उस्मान, जलसे सीरत उम्मुल मुमिनीन हजरत आयशा, जलसे सीरत उम्मुल मुमिनीन हजरत हफ्सा, आधा घंटा ही सही हमारे नौजवानों को इस किस्म की तरबियत हो जाए तो काफी फायदा होगा, हकाइक अच्छे होंगे, ईमान मजबूत होगा। अल्लाह मुझे और आपको सबको अमल